इससे हम आपको दिखाया जा रहा है कि कैसे खेलते हैं इस गेम को। और इसमें आउट हो जाएगा तो फिर से आपको आउट नहीं होगा, आपको क्यों सिखा रहा है अभी। देखिए फिर से हो गया। अगर मैं फिर से टकराऊँगा फिर से आउट नहीं होगा, फिर से पीछे आ गया। मैंने होवर बोर्ड लिया है। जैसे मैं टकराऊँगा तो फायर आगे का थोड़ा थोड़ा ब्लास्ट हो जाएगा। मैं आउट हो चुका हूँ। देखिए मुझे कॉइन मिला है 1000। मेरा न्यू हाई स्कोर 937। देखिए फेस यूज़ कनेक्ट करने बोल रहा है, हम फेस यूज़ कनेक्ट करने जा रहे हैं।